संडे स्पेशल और अगेन चिकन हो रहा है। चिकन का लेग देखो, आज बहुत चिकन आ गया है। 3 किलो चिकन होगा, एक टाइम के लिए हो जाएगा। और चिकन आज क्या है ना, चिकन के साथ और चिकन और बियर होगा। लाइक फाइक करो, सब्सक्राइब मारो भाई। क्या करेगा ना, फुल वीडियो हम लोग नहीं डाल सकते, क्यों मालूम है, हमारा छोटा फ़ोन है। तो आप लोग हेल्प करेंगे ना, कैमरा हमारा आएगा, फुल वीडियो डालेंगे, इसलिए लाइक फाइक मारो, मारी चलो।